बैठने तो जा रही है लेकिन बिना देखे। जरा इसके चको देखो, जो शादी में लुंगी डांस कर ही रहे थे कि तभी कुछ ऐसा हुआ ना कि क्या ही बताएं। अगर कोई पापा की परी स्टेज पर जलवे भी कर रही है और कुछ ना हो, ऐसा हो सकता है क्या? जो कि ऐसे यहाँ पर ये पापा की परी नाच रही थी कि सीधे पसर गई। अगर कोई लौंडा रास्ते से जाते समय सामने देखने के बजाय अगर पापा की परी को देखने लग जाए ना, तो फिर सीन कुछ ऐसा हो सकता है। यहाँ एक लड़की सेल्फी खिंचाने के लिए जैसे ही पोज देती है कि तभी खत्म। अगर कोई दूल्हा दुल्हन शादी करने से पहले ही फोटो खिंचवाने के लिए मरे जा रही है और इसीलिए फोटो खिंचवाने के लिए कहीं भी पहुंच जाते हैं, जो कि ऐसे यहाँ पर ये दूल्हा दुल्हन फोटो खिंचवाने के लिए ऐसे पोज देती है ना कि बस आप देखो। खत्म। अगर ट्रेन की दरवाजा बंद कर देते हैं ना, तो फिर कुछ बेवड़े ऐसे करते हैं। अगर हम इंसानों को मच्छरों की बात सुनाई देना, तो फिर सीन कुछ ऐसे हो सकता है। यूं बेवजह ही मार देते हो हमें, अकल के कच्चे हो क्या? अभी अपना घर चलाना पड़ता है, इतना नहीं समझते। बच्ची हो क्या? यहाँ दोनों बेवड़े कार से जा ही रहे थे कि सामने पेड़ की टहनी दिखाई देती है। अब हम सोच ही रहे थे कि ये पेड़ की टहनी को भी हटाने वाला है, लेकिन नहीं, ये दोनों बेवड़े तो कुछ अलग ही कर बैठा। वैसे आजकल की लड़कियां हम लड़कों की तरह काफी चीजें करते हैं, लेकिन अगर लड़के कुछ कर दे तो रिएक्शन देखो। जैसे इंसान नकली दांत लगाते हैं ना, वैसे अगर कुत्ते के मुंह में नकली दांत लगा दिया जाए तो वैसे हम सब लड़का लड़की का प्यार तो देखे ही है, लेकिन अगर कुत्ते को प्यार हो जाए तो सीन कुछ ऐसा होने वाला है। यहाँ एडिटिंग का कमाल देखो। वैसे दोस्तों हम इंसानों को देखकर बड़े बड़े जानवर डर जाते हैं, लेकिन कभी छोटे से छोटा चीज भी पटाखा बन जाता है, जैसे कि इस मुर्गे को ही देख लो। तुझसे आखिरी बार पूछूं, स्कूल से ऐसे भागने के रिएक्शन देखो। मछली पकड़ने के लिए जाल को कैसे फेंका जाता है, जरा इस चचा से सीख लो। यहाँ ये पापा की बड़ी ऐसा स्टैंड किया ना कि सीधे पसर गई। यहाँ पर से सभी लोग इस पर आ ही रहे थे कि इस छिलके को खिंचवाना था सेल्फी, और ऐसे सेल्फी खिंचाए कि सभी याद रखेंगे। अगर ट्रेन ऐसे चले तो बैठने वाले का रिएक्शन देखो। अगर किसी के बाल काट दिया जाए तो फिर ऐसा सदमा लग सकता है। यहाँ ये मौलवी साहब गजल सुना ही रहा था, जिसे सुनिए माँ के मगरमच्छ पैसे देने आते हैं, लेकिन जैसे ही हाथ बढ़ाता है पैसे देता ही नहीं है।